ନମସ୍କାର ବନ୍ଧୁଗଣ, ଭାଇବ୍ରାଣ୍ଟ ଓଡ଼ିଶାର ଓଡ଼ିଆ ଟୁଡ଼େଲକୁ ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି। ଆଜି ଆମେ ଦେଖିବା ହିଷ୍ଟ୍ରି ସିରିଜ୍ର ଆଉ ଗୋଟେ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ। ପ୍ଲିଜ୍ ଜଏନ୍ ଅସ୍, ଲାଇକ୍ ଆୱାର ଫେସବୁକ୍ ପେଜ୍ facebook.com/vibrantodisha। ଆଉ ଆମ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କୁ ପ୍ଲିଜ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ। ଆମର ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ହେଲା youtube.com/c/vibrantodisha। ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବା ପାଇଁ ଏଇଭଳି ଯେଉଁ ବଟନ୍ଟି ଅଛି ତାକୁ କ୍ଲିକ୍ କରନ୍ତୁ, ଏବଂ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିସାରିଲା ପରେ ତା ପାଖରେ ଥିବା ବେଲ୍ ଆଇକନ୍ଟିକୁ ମଧ୍ୟ କ୍ଲିକ୍ କରନ୍ତୁ, ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ଆମେ ଯେତେବେଳେ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ ଅପଲୋଡ଼୍ କରିବୁ ତାର ନୋଟିଫିକେସନ୍ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖକୁ ପହଞ୍ଚିଯିବ। ସୋ ପ୍ଲିଜ୍ ପ୍ଲିଜ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଟୁ ଆୱାର ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଆଣ୍ଡ ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍ ଆୱାର ଫେସବୁକ୍ ପେଜ୍। ଆମେ ଦେଖୁଥିଲେ ମୌର୍ଯ୍ୟ ଡାଇନାଷ୍ଟି ବିଷୟରେ। ମୌର୍ଯ୍ୟ ଡାଇନାଷ୍ଟିକୁ ଆମେ ଦେଖିଲେ ଯେ କିପରି ତିନି ଭାଗରେ ଆମେ ତାକୁ ଡିଭାଇଡ଼ କରିବା ପଢ଼ିଲା ବେଳେ, ସୋ ୱି ହାଭ୍ ଡିଭାଇଡେଡ୍ ଇନ୍ ଟୁ ଥ୍ରୀ ପାର୍ଟସ୍। ଗୋଟେ ହେଲା ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ରୁଲର୍ସ, ଗୋଟେ ହେଲା ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍, ଆଣ୍ଡ ଦ ଥାର୍ଡ ୱାନ୍ ଇଜ୍ ଆର୍ଟ ଆଣ୍ଡ କଲଚର। ଆମେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ରୁଲର୍ସ ବିଷୟରେ ଦେଖିଥିଲେ। ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ରୁଲର୍ସ ଭିତରେ ଥିଲେ କିଏ କିଏ, ଚନ୍ଦ୍ରଗୁପ୍ତ ମୌର୍ଯ୍ୟ, ବିନ୍ଦୁସାର ଆଉ ଅଶୋକ, ଏମାନେ ହେଲେ ତିନି ଜଣ ମୁଖ୍ୟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ରୁଲର୍ସ ଅଫ୍ ମୌର୍ଯ୍ୟ ଡାଇନାଷ୍ଟି। ଓକେ, ସୋ ଏଇ ତିନି ଜଣଙ୍କ ବିଷୟରେ ଆମେ ଦେଖିଲେ। ତ ଆପଣ ଯଦି ମନେ ରଖିବାକୁ କଷ୍ଟ ହେଉଛି ତାହେଲେ ଜଷ୍ଟ ରିମେମ୍ବର ଲାଇକ୍ ଦିସ୍, ଚନ୍ଦ୍ର, ବିନ୍ଦୁ, ଅଶୋକ। ଓକେ, ଚନ୍ଦ୍ର, ବିନ୍ଦୁ, ଅଶୋକ, ଚନ୍ଦ୍ରଗୁପ୍ତ ମୌର୍ଯ୍ୟ, ବିନ୍ଦୁସାର ଆଣ୍ଡ ଅଶୋକ। ସୋ ୟୁ କ୍ୟାନ୍ ରିମେମ୍ବର ଲାଇକ୍ ଦିସ୍, ଚନ୍ଦ୍ର, ବିନ୍ଦୁ, ଅଶୋକ। ଓକେ, ସୋ ଆଜି ଆମେ ଦେଖିବା ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେସନ ବିଷୟରେ। ସୋ ଏଇ ମ୍ୟାପ୍ଟା ଆମେ ଲାଷ୍ଟ ଭିଡ଼ିଓରେ ବି ଦେଖିଥିଲେ। ଏଇଟା ହେଲା ଆମର ମୌର୍ଯ୍ୟ ଡାଇନାଷ୍ଟିର ଟୋଟାଲ ତାଙ୍କର ସାମ୍ରାଜ୍ୟ କେତେ ବ୍ୟାପି ଥିଲା ତାହା ଦେଖାଉଛି। ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଏପଟେ ଏଠି କଳିଙ୍ଗ, ଏପଟେ ଅବନ୍ତୀ, ଅବନ୍ତୀ ଏପଟେ ତକ୍ଷଶିଳା ଏରିଆ, ଏପଟେ କାନ୍ଧାର, ଆଉ ଏପଟେ ସାଉଥ୍ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମଧ୍ୟ ମାଡ଼ି ଯାଇଥିଲା। ଓକେ, ସୋ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଦ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ମୌର୍ଯ୍ୟ ଡାଇନାଷ୍ଟି ମ୍ୟାପ୍। ମୌର୍ଯ୍ୟ ଡାଇନାଷ୍ଟିରେ ଯେଉଁ ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍ ଥିଲା ତାହା ମୁଖ୍ୟତଃ ଏପରି ଚାରି ଭାଗରେ ବିଭକ୍ତ ଆମେ କରିପାରିବା। ଗୋଟେ ହେଲା ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍, ଗୋଟେ ହେଲା ପ୍ରୋଭିନ୍ସିଆଲ ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍, ନେକ୍ସଟ୍ ଇଜ୍ ମ୍ୟୁନିସିପାଲ ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା ଆର୍ମି। ଓକେ, ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍ ମାନେ କ'ଣ, ଯେଉଁଟା କେନ୍ଦ୍ର ଆମର ଯେମିତି ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ। ଓକେ, ପ୍ରୋଭିନ୍ସିଆଲ କ'ଣ, ଆମର ଇକ୍ୱାଲେଣ୍ଟ ଟୁ ଷ୍ଟେଟ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ। ଓକେ, ପାଞ୍ଚଟା ଷ୍ଟେଟ୍ରେ ଡିଭାଇଡ଼ କରାହେଇଥିଲା ତାକୁ, ଆମେ ତାକୁ ଦେଖିବା ନେକ୍ସଟ ସ୍ଲାଇଡ଼୍ରେ ଯେ ତାକୁ ପାଞ୍ଚଟା ପ୍ରୋଭିନ୍ସରେ ଡିଭାଇଡ଼ କରାହେଇଥିଲା ଟୋଟାଲ ମୌର୍ଯ୍ୟ ଡାଇନାଷ୍ଟିକୁ। ଓକେ, ସୋ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଲାଇକ୍ ଦ୍ୟାଟ୍। ମ୍ୟୁନିସିପାଲ ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍ ହେଲା ଆମର ଯେଉଁ ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତ ଆଉ ଆମର ମ୍ୟୁନିସିପାଲିଟି, ସୋ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲେଣ୍ଟ ଟୁ ଦ୍ୟାଟ୍। ଓକେ, ସୋ ନେକ୍ସଟ ହେଲା ଆର୍ମି। ତ ଆମେ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଦେଖିବାକୁ ବର୍ତ୍ତମାନ। ସୋ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେସନରେ କିଏ କିଏ ଥିଲେ, କିଙ୍ଗ ଆଣ୍ଡ ମନ୍ତ୍ରୀ ପରିଷଦ। ତଟାକୁ ଆମେ ଯଦି ରିସେଣ୍ଟ ଆମର ଯାହା ଆମର ଚାଲିଛି ଆମ ଭାରତବର୍ଷରେ ଯେମିତି ଶାସନ ଚାଲିଛି ତା ସହିତ ଯଦି କମ୍ପେୟାର କରିବା ତାହେଲେ ସହଜରେ ଏଇଟା ଆମେ ଜାଣିପାରିବା। ଓକେ, କିଙ୍ଗ ମାନେ ଆମେ ଆକୁ କମ୍ପେୟାର କରିବା ପ୍ରାଇମ୍ ମିନିଷ୍ଟରଙ୍କ ସହିତ। ଓକେ, ପ୍ରାଇମ୍ ମିନିଷ୍ଟର, ମନ୍ତ୍ରୀ ପରିଷଦ ଆମର ଯେଉଁ ମନ୍ତ୍ରୀମଣ୍ଡଳ ଅଛି। ଓକେ, ସେ କିଙ୍ଗ ଯିଏ ହେଲେ ସିଏ ହେଲେ ମୌର୍ଯ୍ୟ ଡାଇନାଷ୍ଟିର ମୁଖ୍ୟ ଥିଲେ। ଗୋଟେ ଟୋଟାଲ ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେସନର ମୁଖ୍ୟ ଥିଲେ କିଏ ନା କିଙ୍ଗ। ଓକେ, ତ ଆମର ଯେତେ ବି ଇନଫର୍ମେସନ ମୌର୍ଯ୍ୟ ଡାଇନାଷ୍ଟି ବିଷୟରେ ମିଳିଛି ତାହା ମୁଖ୍ୟତଃ ଦୁଇଟା ସୂତ୍ରରୁ ତାକୁ ନିଆଯାଇଛି। ଓକେ, ଗୋଟେ ହେଲା ଚାଣକ୍ୟଙ୍କର ଦ୍ୱାରା ରଚିତ ଯେଉଁ ଆମର ଅର୍ଥଶାସ୍ତ୍ର। ଓକେ, ଗୋଟେ ହେଲା ଅର୍ଥଶାସ୍ତ୍ର, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା, ସେକେଣ୍ଡ ହେଲା ମେଘାସ୍ତିନିସ। ମେଘାସ୍ତିନିସ ଚନ୍ଦ୍ରଗୁପ୍ତ ମୌର୍ଯ୍ୟଙ୍କ ଟାଇମ୍ରେ ଯିଏ ଆସିଥିଲେ ପରିବ୍ରାଜକ। ଓକେ, ମେଘାସ୍ତିନିସଙ୍କର କେଉଁ ବହି ଲେଖିଥିଲେ ସିଏ, ଇଣ୍ଡିକା। ଓକେ, ଦିସ୍ ଟୁ ଆର୍ ଭେରି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ, ଆକୁ ମନେ ରଖିବେ। ମେଘାସ୍ତିନିସଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ରଚିତ ଇଣ୍ଡିକା ଆଉ ଚାଣକ୍ୟଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ରଚିତ ଅର୍ଥଶାସ୍ତ୍ର। ଓକେ, ସୋ ଏଇ ଦୁଇଟା ସୂତ୍ରରୁ ଆମର ଇନଫର୍ମେସନ୍ ମିଳେ ମୌର୍ଯ୍ୟ ଡାଇନାଷ୍ଟି ବିଷୟରେ। ତ ଆମେ ସେଇଗୁଡ଼ା ହିଁ ଦେଖିବା ଆଜି ଦେଖିବା ଏଇ ଭିଡ଼ିଓରେ। ସୋ ଆଜ୍ ପର୍ ଚାଣକ୍ୟ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଷ୍ଟେଟ୍ରେ ସିଏ ଗୋଟେ ପ୍ରଚଳିତ କରିଥିଲେ ସପ୍ତାଙ୍ଗ ଥିଓରି। ଓକେ, ସପ୍ତାଙ୍ଗ ମାନେ ସପ୍ତ ଅଙ୍ଗ। ଓକେ, ସୋ ପ୍ରତି ଷ୍ଟେଟ୍ରେ ସେ କ'ଣ କରିଥିଲେ, ପ୍ରତି ଷ୍ଟେଟ୍କୁ ସାତ ଭାଗରେ ଡିଭାଇଡ଼ କରିଥିଲେ। ଓକେ, ପ୍ରତି ଷ୍ଟେଟ୍କୁ ସେ ସାତଟା କ'ଣ କ'ଣ ଥିଲା, ରାଜା, ଅମାତ୍ୟ, ଜନପଦ, ଦୁର୍ଗ, ପୋଷ, ସେନା ଆଉ ମିତ୍ର। ଏଗୁଡ଼ା ସବୁ କ'ଣ କ'ଣ, ରାଜା ତ ଆମେ ଦେଖିଲେ କିଙ୍ଗ। ଓକେ, ଦେନ୍ ଅମାତ୍ୟ ହେଲେ କ'ଣ, ତା ସେକ୍ରେଟାରୀ। ଓକେ, ରାଜାଙ୍କର ସେକ୍ରେଟାରୀ ସିଏ ହେଲେ ଅମାତ୍ୟ। ଜନପଦ ହେଲେ ପ୍ରଜା, ଦୁର୍ଗ, ଦୁର୍ଗ ତ ନାଁରୁ ଜଣାପଡ଼ୁଛି ଦୁର୍ଗ। ଓକେ, କୋଷ ଯେଉଁଟା ଆମର ରାଜକୋଷ ଯେଉଁଟା ଟ୍ରେଜେରୀ ଯେଉଁଟା। ଓକେ, ସେନା ହେଲା ଆର୍ମି,
मित्र हेले बंधु। देन मंत्रिपरिषद कौन कौन थे? युवराज, पुरोहित, सेनापति और अदर मिनिस्टर। ओके सो मंत्रिपरिषद युवराज जी कि क्राउंड प्रिंस ऑफ द स्टेट। ओके क्राउंड प्रिंस ऑफ द स्टेट सी मंत्रिपरिषद गोटे पार्ट थिले आ पुरोहित थिले। सो इटू जना पड़े जे सी सी रिलीजियस बिलीफ को टे प्रायोरिटी दिया होता। ओके सो पुरोहित को मंत्रिपरिषद रखाई था। सेनापति थिले जे सेनार मुख्य थिले सी भी थिले। अदर मिनिस्टर्स किसी थिले जो मैंने मंत्रिमंडल अन्य कार्य सब बुझुते। ओके सो यही मिसिकला मंत्रिपरिषद। तो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन ये दुटा को नहीं था, गोटे राजा गोटे मंत्रिपरिषद। ओके एवं जो प्रति स्टेट रे जो थिला प्रति प्रोविंस रे सात भाग में डिवाइड करते सप्तांग थ्योरी अनुसार। तो राजा, अमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष, सेना, मित्र। ओके एंड मंत्रिपरिषद, मंत्रिपरिषद थे चारजण किए किए? युवराज, पुरोहित, सेनापति आउ अदर मिनिस्टर्स। ओके सो ये सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन। नेक्स्ट आम देखा प्रोविन्सीआल एडमिनिस्ट्रेशन मान स्टेट रे किपर एडमिनिस्ट्रेशन चलता। तो टोटल मौर्य डायनेस्टी जो थिला ताकू से पांचटा प्रोविंस रे डिवाइड करथिले। एटा देखि करथिले पांचटा प्रोविंस, फाइव प्रोविंसेस। सो लेट्स से एटा हला हमर भारत मानचित्र। सॉरी मोर ड्रॉइंग एते भलो न। सो मने कोन एटा हला फाइव प्रोविंसेस। सो उत्तर पथ नॉर्थ, एटा हला तक्षशिला। ओके सो एटु हम आरंभ करिवा नॉर्थ ए एरियाटा जोटा थिला सेटा है तक्षशिला। तक्षशिला जानते पाकिस्तान रे अच्छी। सो ए एरिया जो प्रोविन्स डिवाइड करते सेटा तक्षशिला। देन अवंती राष्ट्र। ओके अवंती यही पाखे उज्जैन। सो एरिया जोटा सेटा है अवंती राष्ट्र। आम आगे देखी थे जो महाजनपद पढ़ुते से देखी थे अवंतीर राजधानी थी उज्जैन। सो एरिया जोटा रही सेटा है अवंती राष्ट्र। देन प्राची। ओके प्राची ना जाना पड़ते प्राचीर अर्थ है पूर्व। ओके सो सेंट्रल एंड ईस्ट प्रोविंस। ओके सो मध्य आउ पूर्व जो एरियाटा सॉरी ए एरियाटा। ओके ए एरियाटा आम पाटलिपुत्र आ राजगृह जो एरिया थिला प्रथम जोटे आम स्टार्ट होता मैंने सेंटर ऑफ मौर्य डायनेस्टी जोटा सेटा कौन है पाटलिपुत्र तार राजधानी थी ताकू कहला प्राची। ओके ए एरिया देन कलिंग साउथ ईस्ट है तोशाड़ी तार राजधानी थी आमर तोशाड़ी ही वाणिज्य मेला क्राफ्ट फेयर पड़े आप जानपड़े। सो कलिंग प्रोविन्स एरिया कलिंग प्रोविन्स यहाँ थी तोशाड़ी। ओके नेक्स्ट थी दक्षिण पथ आउ बाकी साउथ रे ए एरियाटा। ओके सो तार राजधानी थी सुवर्णगिरी। ओके सो यहाँ ये मैप अनुसार जब आप मन रखिए आपको सहज हम गोटे जस्ट गोटे मैप एम ड्र करा आम। ओके आम जाचे मौर्य डायनेस्टी एतिक एरिया थिला। ओके सो वेस्ट तक्षशिला देन आसीज अवंती उज्जैन देन आसीज पाटलिपुत्र देन आसीज कलिंग आम निजर कलिंग तोशाड़ी एंड देन सुवर्णगिरी। ओके तो प्रति स्टेटर एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स कौन थी चक्र। ओके जोटा आमर प्रोविंस जोटा चक्रर मुख्य किए थे राष्ट्रपाल आम जमी स्टेट राज्यपाल था कि मुख्यमंत्री था राष्ट्रपाल और कुमार थे। ओके राष्ट्रपाल को आम राज्यपाल नहीं पार कुमार मैंने आनीपर आम चीफ मिनिस्टर। ओके मुख्यमंत्री तापर थे अहर आ विषय सी हेले प्रति स्टेट पुणी छोट छोट डिवाइड कराइला। तो प्रादेशिक जो मैंने एडमिनिस्ट्रेटिव काम नियोजित होते प्रादेशिक कहला आउ जो मैंने रेवेन्यू कलेक्शन रे मैं कम करते राज्य को कहला। ओके देन थिला दसटा गाँ को नहीं कि गोटे संग्रहण बोली गोटे तैयारी कराइला जमी आम पंचायत ग्राम पंचायत चलता से भाया तेणुकर तार तार हेड किए थे गोप। ओके तो यू ही बोधे गोपबंधु को ना आसटा गाँव रंधु जी। ओके सो ना थिला गोप तापर थिला ग्राम जोटा कि लोएस्ट हायरार्की आस ग्राम तार मुख्य थे किए ग्रामिक। ओके नेक्स्ट आम देखिया म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन। ओके म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन रो प्रति सिटी जो सुपरिटेंडेंट थे कहला नगरक। ओके ग्रामर मुख्य थे ग्रामिक आउ सिटी रो सुपरिटेंडेंट थे नगरक। ओके ये लॉ ऑफ ऑर्डर तार देखाशुना करते लॉ ऑफ ऑर्डर मेंटेन केमती कर नगर से देखुले एज पर चाणक्य। ओके मेगास्थेनिस कौन कहते मेगास्थेनिस एज पर मेगास्थेनिस
छटा कमिटी थिला प्रति म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन पे छटा कमिटी थिला एवं प्रति कमिटी रे 5 जन लखे मेंबर थिले। ओके 5 जन मेंबर प्रति माने कमिटी रे थिले तो छटा कमिटी टोटल 30 जन ऑफिसर थिले। ओके सो जे जो छटा कमिटी थिला सेटा कोन कोन गोटे इंडस्ट्रियल आर्ट्स पे हिला गोटे कमिटी आ गोटे एंटरटेनमेंट ऑफ फॉरेनर्स रजिस्ट्रेशन ऑफ बर्थ एंड डेथ ट्रेड एंड कॉमर्स पब्लिक सेल ऑफ मैन्युफैक्चर्ड गुड्स आ कलेक्शन ऑफ टैक्सेस। ओके ये छटा कमिटी से तैयारी प्रति म्युनिसिपैलिटी जोटा थिला तांकर म्युनिसिपल रे से थरे थिला छटा कमिटी। ओके नगर रो एडमिनिस्ट्रेशन करिया पई सो एटा मन रखे पड़ियो दिस इज इंपोर्टेंट। ओके गोटेला इंडस्ट्रियल आर्ट्स एंटरटेनमेंट रजिस्ट्रेशन ऑफ डेट एंड बर्थ ट्रेड एंड कॉमर्स पब्लिक सेल ऑफ मैन्युफैक्चर्ड गुड्स आ कलेक्शन ऑफ टैक्सेस। ओके सो जो टैक्स टा कलेक्शन होतला सेटा केमती होतला 1/10 ऑफ द परचेज प्राइस। ओके आमर जेमती तो जहाँ जिनस किणुचु बिस्कुट ठू आरंभ कर हेलिकॉप्टर जाए से टैक्स लगुच सेम सेम टैक्स मैन्युफैक्चर्ड गुड रे सेमाने लगेथिले 1/10 ऑफ परचेज प्राइस। ओके जेतिकी किणुचन तार 10% सरकार पाखु जाउतला। ओके देन आर्मी। ओके दिस लास्ट पार्ट सो एज पर मेगास्थेनिस मेगास्थेनिस कौन लिखी जाइंट जो आर्मी थिला सेथिरे सेम छटा कमिटी थिला एवं प्रति कमिटी रे 5 जन लखे मेंबर थिले सो 30 जन ऑफिसर थिले। तो छटा कमिटी कौन कौन थिला गोटे थिला इन्फैंट्री कैवलरी एलिफेंट्स चैरियट्स नेवी एंड ट्रांसपोर्ट। ओके सो इन्फैंट्री माने कौन जो माने आमर सैन्य जो माने चालिकी युद्ध करंती से माने इन्फैंट्री कैवलरी माने जो माने अश्वारोही घोड़े चढ़ी जो युद्ध करती एलिफेंट्स जो मैंने हाथी में बसिक युद्ध करती चारिट रथ रथ में बसिक युद्ध करती नेवी तो आमर नेवी सो यू जना पड़े नेवी पाखे। ओके जलसेना ट्रांसपोर्ट जोटा ट्रांसपोर्ट जो मैंने हेल्प कर जो मैंने युद्ध सामग्री नाठू आरंभ कर सैन्य मान को गोटे जगह गोटे जगह ना इत्यादि काम लगुता है सो दैट इज ट्रांसपोर्ट। ओके सो यहाँ मन रखिए एमित तो ये किसी नॉर्मल युद्ध में घोड़ा हाथी लगती नेवी ट्रांसपोर्ट एवं जस्ट इतना वार्ड जो ना दीटा खाली मन रखा दरकार जो इनफैंट्री और कैवलरी इनफैंट्री है जो मैंने चलिकी युद्ध करती कैवलरी है अश्वारोही। ओके ये सब दी टर्म खाली मन रखिए आउ सब नॉर्मल। तो गुप्तचर मध्य सेतबेले तांको स्टेट रे थिले डिटेक्टिव्स जो माने राज्य रे कौन चली सब तार सब तथ्य आने की राजा पाखे पहुँचाऊ तो कहला गुढ़ पुरुष। ओके सो से दी प्रकार थिले गोटे संस्थान जो माने गोटे जगार स्टेशनरी थिले एवं से ही जगार तथ्य जोगाउथिले आउ जणे थिले संचारी सी गोटे जगार आउ गोटे जगह सब माने ट्रैवल करथिले एवं तार तथ्य आने की राजा को जोगाउथिले। ओके सो डिटेक्टिव्स मध्य थिले तांको कहला कौन गुढ़ पुरुष। ओके नेक्स्ट आम देखा इकोनोमी केमी थी मोरो डायनेस्टी। ओके इकोनोमी रे मुख्यतः टैक्सेसन आम देखा टैक्स थिला तीन टा सोर्स रु टैक्स इनकम होता मोरो डायनेस्टी गोटे ऑन प्रोडक्शन फ्रॉम पीजेंट्स कृषक मैंने जहाँ आमदानी मैंने कृषक मैंने जहाँ उत्पादन करुले तार 1/4 और 1/6 जाऊला राजकोष को। ओके कहीं दी प्रकार अच्छी डिपेंड्स ऑन द फर्टिलिटी ऑफ द लैंड यदि लैंड रो फर्टिलिटी बहुत अधिक अच्छी उर्वर जमी अच्छी तेल 1/4 देते ना 1/6 टैक्स हिसाब से दूसरे। ओके एंड नेक्स्ट है वाटर टैक्स इरीगेशन सिस्टम तर इरीगेशन सिस्टम रु टैक्सेशन टैक्स कलेक्शन होता। ओके तो सीटा कहता है वाटर टैक्स आ गए थी टोल टैक्स। ओके गोटे प्रोविन्स रु आउ गोटे प्रोविन्स को जीवापी टोल बूथ थिला एबे जमी आम अच्छी सो से टोल रूल से टैक्स आदाय कराला सो कहला टोल टैक्स। ओके एंड पंच मार्क सिल्वर कॉइन्स वेर इन यूज ये बहुत बहुत इंपोर्टेंट जो मोरो डायनेस्टी को कौ कॉइन यूज होता सो पंच मार्क सिल्वर कॉइन्स यूज होता मोरो डायनेस्टी। ओके एंड देर इज अ मोनोपोली इन माइनिंग फॉरेस्ट सॉल्ट सेल ऑफ लिक्विड आर्म्स एंड मैन्युफैक्चरिंग एटसेट्रा। ओके कौन सी रेस्ट्रिक्शन ना निजे मोनोपोली चलते माइनिंग रे फॉरेस्ट रे सॉल्ट सेल ऑफ लिक्विड आर्म्स एत बड़ डायनेस्टी आते शक्तिशाली डायनेस्टी तेणुकर कई किसी क्या कहार ना तेनालीरु से मोनोपोली चलते। ओके
नेक्स्ट देखिबा मॉडर्नाइज्ड सोसाइटी केमिति थिला। सो आमे आगुर देखिथिले जेतले महाजनपद सिस्टम चलथिला, रघुदी काल चलथिला, सेतले वर्ण सिस्टम बहुत रिजिड थिला। किंतु एटी देखा जाइछि जे एज पर चाणक्य चाणक्य तांकर लेखिछन्ति देयर वाज नो रिजिडिटी इन वर्ण सिस्टम। ओके, सो चाणक्य अर्थशास्त्र रे लेखा जे वर्ण सिस्टम एते रिजिड नथिला। ओके, जातिवाद एते नथिला एंड न्यारो गैप बिटवीन वैश्य एंड शूद्र। ओके, तो वैश्य माने कौन करथले व्यवसाय करथले, शूद्र माने सेवा करथले। किंतु मौर्य डायनेस्टी रे सेमती किसी नथिला, एते शूद्र माने मध्ये व्यवसाय करिया आरंभ कर देथिले। ओके, सो देयर वाज अ वेरी न्यारो गैप बिटवीन वैश्य एंड शूद्र इन मौर्य डायनेस्टी। ओके, सो नेक्स्ट होला मेगास्थेनिस जो सोसाइटी थिला मौर्य डायनेस्टी, ताको सात भागरे विभक्त करछन्ती। सो सात भाग किए गए थे, फिलोसोफर्स थिले, फार्मर्स थिले, सोल्जर्स थिले, हर्ड्समैन थिले, आर्टिशंस थिले, मैजिस्ट्रेट्स एंड काउंसिलर्स थिले। सो ये आम करेंट सोसाइटी भी जदि आम देखा तेल सहित गोटे कंपेयर कले आम सहजे ये मन रही। ओके, फिलोसोफर्स जो दार्शनिक मान थे, तो यू आम देखने राजनेता भाया। ओके, पॉलिटिशियंस जस्ट मन रखापी आम कंपेयर कर, पॉलिटिशियंस इक्वल टू फिलोसोफर्स इज नॉट इक्वल, किंतु आम मन रखापी रखिपर। देन आम फार्मर्स जो मैंने खाद्य जोगाउं, सोल्जर्स जो मैंने आर्मी अच्छा जय जवान जय किसान। ओके, तापर पशुपालन करुँचे जो मैंने। ओके, सो हर्ट्समैन मैंने जाती, आर्टिशियन जो मैंने आम बॉलीवुड। ओके, और क्रिकेटर्स जहाँ आप नहींपर ये, मजिस्ट्रेट्स, लॉ काउंसिलर्स, ऑर्डर। ओके, सो लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करिया भी मजिस्ट्रेट्स एंड काउंसिलर्स से क्लास थिला। ओके, सो मेगास्थेनिस से सप्त भाग डिवाइड करछन्ति। ओके, एगो मन रखे एंड मेगास्थेनिस कहते जे देर वाज नो स्लेवरी। ओके, दास प्रथा से नाला, किंतु एज पर इंडियन सोर्सेस आम इंडियन हिस्टोरियन मैंने जो मैंने रिसर्च करते स्लेवरी मोर डायनेस्ट्री थी। ओके, किंतु एज पर मेगास्थेनिस देर वाज नो स्लेवरी। वुमेन हाड ए हायर पोजिशन, महिला मान स्थान बहुत उच्च था, बहुत रेस्पेक्ट दिया, फ्रीडम थिला तांकर, सेमाने जहाँ चाहे तहाँ करिपड़ुथिले, एमती किसी रिस्ट्रिक्शन नथिला, डिवोर्स मध्ये सेमाने नहीं पड़ुथिले। ओके, एते फ्रीडम थिला तांको पई, छाड़पत्र मध्ये तांको नहीं पड़ुथिले एंड तांको जो आमर मोरनेस्टर जो राजदरबार मध्ये सेमाने चाकरी करिपड़ुथिले। ओके, तांको एती फ्रीडम थिला। ओके, सो एटा थिला मौर्य डायनेस्टी रो एडमिनिस्ट्रेशन एवं सोसाइटी विषय। नेक्स्ट वीडियो रे हमें देखिबा आर्ट एंड कल्चर इन मौर्य डायनेस्टी। ओके, जदि आपनको ए वीडियो भल लागिछि ताले लाइक और शेयर करिवे एवं आम चैनल टी को सब्सक्राइब करिवे एवं ए वीडियो टी को अन्य मानको पाखरे मध्ये श्योर श्योर पहुँचेबे। सो थैंक यू फॉर वाचिंग द वीडियो, स्प्रेड दिस इनिशिएटिव फॉर फ्री एजुकेशन रिवोल्यूशन इन ओडिशा। थैंक यू।